क्रिकेट का छक्का मैं अलादीन। राम राम भाई सारे ने BB19 स्टोर आसिम बार फिर से आपका स्वागत करते हैं। आज आपके लिए लिया है जी एयर ड्रायर 1800 वाट का रहेगा जी, नोवा कंपनी का रहेगा, लोकल कुछ नहीं रहेगा जी। देख सकते हो आप चीज को। इसके अंदर एडजस्टर रहेगा जी, 2 स्पीड होंगी और हॉट और कोल्ड दोनों एयर का रहेगा जी। साथ में ये भी रहेगा एडजस्टर, इसके साथ विंड को एडजस्ट कर सकते हो। इसकी MRP की बात करें जी कितनी रहेगी, आज आपको ऑनलाइन रेट दिखाते हैं जिसका क्या रेट है। ये देखो जी, ऑनलाइन रेट रहेगा जी 883 रुपए। आपको हमारे पास मिल जाएगा मात्र 349 रुपए में। जल्दी जल्दी स्टोर पे आए और लेके जाए। हमारी आईडी को लाइक कमेंट शेयर करना भी ना भूले जी। धन्यवाद।